क्लास नाइन पॉलिटिकल साइंस डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स पार्ट वन चैप्टर टू कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन। इन दिस चैप्टर वी विल डिस्कस क्वेश्चन आंसर्स। फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राइट अ नोट ऑन नेल्सन मंडेला। सो इन दिस आंसर यू हैव टू राइट अबाउट नेल्सन मंडेला, वट एवर इंफॉर्मेशन इज गिवन अबाउट नेल्सन मंडेला in this chapter. So Nelson Mandela, he fought about the white domination in South Africa. He cherished the ideal of a democratic and free society in which all persons live together in harmony and with equal opportunity. एक मार्क का क्वेश्चन आएगा तो 1 पॉइंट लिखोगे, आप लोग 3 मार्क का आएगा तो 3 पॉइंट लिखोगे, और 5 मार्क का आएगा तो सारा जो आपके चैप्टर में नेल्सन मंडेला से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है कि साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट ने उन्हें ट्रीजन के लिए जो है लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सजा देकर के जेल में डाल दिया है। नेल्सन मंडेला ही स्पेंड 28 इयर्स इन साउथ अफ्रीका मोस्ट रेडिड प्रिजन रॉबन आइलैंड, एंड आफ्टर 28 इयर्स ऑफ इम्प्रिजनमेंट he was released on 26th April 1994 and he was the first president of the new Republic of South Africa. Second question, what was the basis of apartheid regime in South Africa? So जैसा कि पता है apartheid जो government थी वो लोगों को differentiate करती थी, लोगों के बीच में भेदभाव करती थी स्किन कलर के बेसिस पे, और किस तरह से साउथ अफ्रीका के लोग स्किन कलर के बेसिस पे 3 कैटेगरीज में ब्लैक वाइट एंड कलर्ड में डिवाइडेड थे उसके बारे में मेंशन करोगे। हाउ वर नॉन वाइट्स डिस्क्रिमिनेटेड, नॉन वाइट्स के साथ किस तरह से भेदभाव किया जाता था। दे वर नॉट गिवन द वोटिंग राइट्स and they were forbidden from living in white areas, they could not work in white areas only if they had a permit, and there were separate train, buses, taxis, etc. for blacks and whites, and blacks they were not allowed in the church used by the whites. Next question, what was the reaction of the government towards the protest movement against the apartheid in South Africa? In South Africa, the white racist government continued to rule by detaining, torturing and killing thousands of black and colored people. As protest and struggle against apartheid had increased, the government realized that they could no longer keep the blacks under their rule through repression. The white regime changed its policies, discriminatory law were repealed, ban on political parties and restrictions on the media were lifted. After 28 years of imprisonment, Nelson Mandela, he walked out of the jail as a free man. Next question, why did the South African people need a constitution? They needed a constitution because oppressor and oppressed in this new democracy were planning to live together as equal. It was not going to be easy for them to trust each other. They had their own fears and each of them want to safeguard their interests. That's why they decided to write down the basic rules of the country. And these basic rules, they are called the constitution. So, next question jo hoga, what compromises did the blacks and white make? Black or white race ne kya compromise kiya aapas mein? To yahan pe South Africa, yahan pe divergent group of people they used to live in South Africa. Isme important jo bhi group the, they were the white oppressors and the black oppressed, and together they decided to draw up a common constitution after 1994, and after long negotiation both parties agreed to a compromise. क्या समझौते किए उन्होंने? वाइट रेस ने ये एग्री किया कि जो डेमोक्रेसी का बेसिक प्रिंसिपल है मेजॉरिटी रूल ऑफ मेजॉरिटी एंड 1 person 1 vote, इसके साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा, इसको एक्सेप्ट किया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि जो पुअर एंड वर्कर्स हैं उनको बेसिक राइट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, और ब्लैक रेस ने इसके बदले ये माना कि मेजॉरिटी रूल ये अब्सोल्यूट नहीं होगा, और उन्होंने कहा कि जो मेजॉरिटी है वो माइनॉरिटी की प्रॉपर्टी नहीं लेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन,
The South African Constitution inspires Democrats all over the world. इस पे कमेंट करना है तो इसमें आप लिखोगे कि वो स्टेट जो अब तक पूरी दुनिया ने जिसको सबसे अनडेमोक्रेटिक डिक्लेयर करके रखा था, अब वो कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद पूरी दुनिया के सामने डेमोक्रेसी का मॉडल माना जाने लगा. और ये पॉसिबल इसलिए हुआ, किस लिए? बिकॉज ऑफ द डिटर्मिनेशन ऑफ द साउथ अफ्रीकन पीपल टू वर्क टूगेदर टू ट्रांसफॉर्म बिटर एक्सपीरियंसेस इनटू द बाइंडिंग ग्लू ऑफ अ रेनबो नेशन. द पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका दे ऑल्सो एग्री दैट एवरीबडी शुड बिकम अ पार्ट ऑफ द सोल्यूशन वट एवर दे माइट हैव डन और रिप्रेजेंटेड इन द पास्ट. एंड दिस कॉन्स्टिट्यूशन इट वॉज ऑल्सो अ चार्टर फॉर द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ our country into one which is truly shared all by its people. It is a country in which the fullest sense belongs to all black and the whites, women and men. And the preamble of South African constitution also states that. अगला important question है कि constitution होता क्या है. तो constitution क्या है? It is a set of written rules which is accepted by all the people living together in a country. They are the supreme law which determines the relationship among the people living in a territory and also the relationship between the people and government. Agla important question, what are the various functions of a constitution or why do we need a constitution? So constitution ki zarurat kyun hai? Because it generates a degree of trust and coordination that is necessary for different kind of people to live together. It specifies how the government will be constituted and who will have the power of taking which decision, and it also lays down limits on the powers of the government and also tells us what the right of the citizens are. And last, it expresses the aspirations of the people about creating a good society. Next question, why was making of the Indian constitution not an easy affair? Bharat ka constitution banana aasan kaam क्यों नहीं था? तो इसमें आप लोग मेंशन करोगे कि इंडिया एक वास्ट कंट्री है, यहाँ पर डाइवर्स पॉपुलेशन है और इतने बड़े देश के लिए, इतने डाइवर्स पॉपुलेशन के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाना इजी नहीं है. और जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था उसी समय कंट्री इंडिपेंडेंट हुआ था और इंडिपेंडेंस के साथ ही कंट्री वॉज फर्दर डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन. पार्टीशन के साथ ही कॉमनल राइट्स हुए थे जिसके कारण लोगों का जो एक्सपीरियंस बहुत अच्छा नहीं था. लोग एकदम से सदमे में थे, शॉक में थे, बिकॉज एटलीस्ट 10 लाख पीपल वर किल्ड ऑन बोथ साइड्स ऑफ द बॉर्डर इन पार्टीशन रिलेटेड वायलेंस. इसके बाद जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन्होंने प्रिंसली स्टेट्स को ये भी राइट दिया था कि वो चाहे तो इंडिया या पाकिस्तान के साथ मर्ज हो या फिर इंडिपेंडेंट भी रह सकते हैं. और प्रिंसली स्टेट का मर्जर भी अपने आप में बहुत ही मुश्किल काम था. और इसीलिए जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था तो हमारे कंट्री का फ्यूचर उतना सेफ सिक्योर नहीं दिखता था जितना कि आज है. और इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाना इंडिया जैसे ह्यूज डाइवर्स कंट्री के लिए बहुत इजी उस समय नहीं था. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का कंपोजिशन क्या था, कैसे ये बनी थी. तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली इट वॉज इलेक्टेड मेनली बाय द मेंबर्स ऑफ द एग्जिस्टिंग प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स. दिस एंश्योर्ड अ फेयर ज्योग्राफिक शेयर ऑफ मेंबर फ्रॉम ऑल द रीजन्स ऑफ द कंट्री. द असेंबली वॉज डोमिनेटेड बाय द इंडियन नेशनल कांग्रेस द पार्टी दैट लेड द फ्रीडम स्ट्रगल बट कांग्रेस इटसेल्फ इंक्लूडेड अ वैरायटी ऑफ पॉलिटिकल ग्रुप्स एंड ओपिनियन. द असेंबली हैड मेनी मेंबर्स हु डिड नॉट एग्री विद द कांग्रेस इन सोशल टर्म्स टू. असेंबली रिप्रेजेंटेड मेंबर्स फ्रॉम डिफरेंट लैंग्वेज ग्रुप्स कास्ट क्लासेस रिलीजन एंड ऑक्यूपेशन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाई शुड वी एक्सेप्ट द कॉन्स्टिट्यूशन मेड अप बाय द असेंबली मोर देन 50 years ago. तो इसमें आप लोग लिखोगे कि कॉन्स्टिट्यूशन सिर्फ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स के व्यू को रिप्रेजेंट नहीं करता था, ये उस समय के ब्रॉड कंसेंसस को एक्सप्रेस करता था. बहुत सारी कंट्रीज को अपने कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करना पड़ा है क्योंकि वहां के बेसिक रूल्स, वहां के
मेजर ग्रुप्स को, पॉलिटिकल पार्टीज को एक्सेप्टेड नहीं थे। बेशक हमारी कंट्रीज में कई ग्रुप्स ने कॉन्स्टिट्यूशन के कई प्रोविजंस को लेकर के क्वेश्चन रेज किया है, लेकिन किसी भी बड़े ग्रुप ने, पॉलिटिकल पार्टी ने कॉन्स्टिट्यूशन के लेजिटिमेसी पर क्वेश्चन रेज नहीं किया है। ये किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन के लिए अनयूजुअल अचीवमेंट है। दूसरा रीजन ये है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये इंडिया के लोगों को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको इंडिया के जो लोग थे उनके इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ने बनाया था। इसके अलावा जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने काम किया वो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को जो है वैलिडिटी प्रोवाइड करता है। कॉन्स्टिट्यूएंट जो असेंबली थी इसने सिस्टमेटिक वे में, ओपन और कंसेंसुअल मैनर में काम किया। सबसे पहले बेसिक प्रिंसिपल्स डिसाइड किए गए, इसके बाद ड्राफ्टिंग कमिटी ने कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट तैयार किया, फिर ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन पे कई राउंड्स में डिस्कशन हुए और फाइनली डिस्कशंस के थ्रू 2000 से ज़्यादा अमेंडमेंट भी किए गए। जो भी डॉक्यूमेंट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में प्रेजेंट किया गया या जो भी वर्ड बोला गया उस सबको रिकॉर्ड किया गया और प्रिजर्व किया गया, जिसको कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट के नाम से जाना जाता है, और इसको यूज़ किया जाता है कॉन्स्टिट्यूशन के मीनिंग के इंटरप्रिटेशन के लिए। एक्सप्लेन डिफरेंट कीवर्ड्स यूज्ड इन द प्रीएम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के प्रीएम्बल में कौन से इंपॉर्टेंट वर्ड्स यूज किए गए हैं, उन वर्ड्स को और उसके मीनिंग को आपको बताना है। तो फर्स्ट, वी द पीपल ऑफ इंडिया, आफ्टर द सोवरन, सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी विद मीनिंग, आपको उसको भी मैंशन